ग्रामपंचायत आणि नगरपालिका यासारख्या संस्था थेट सामान्य जनतेशी जोडलेल्या असतात त्यामुळे त्यांच्या कार्यप्रणालीमध्ये पारदर्शकता असेल तरच सामाजिक व्यवस्थेमध्ये बदल घडवणं शक्य होईल असं लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला यांनी म्हटलं आज मुंबईमध्ये मुंबईमध्याऐंशाव्या अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी संमेलनाच्या समारोप कार्यक्रमानंतर घेतलेल्या पत्रकार परिषदेत बोलत होते भविष्यातल्या आव्हानांना तोंड देण्यासाठी सर्व राज्यांच्या विधिमंडळ अध्यक्षांनी विधिमंडळ कार्यप्रणालीची समीक्षा आणि संशोधन करावं असं आवाहन त्यांनी केलं कृत्रिम बुद्धिमत्तेच्या वापरामुळे लोकशाही संस्थांच्या कार्यप्रणालीमध्ये पारदर्शकता दक्षता आणि उत्पादकतेमध्ये वृद्धी होईल असंही ते म्हणाले प्रभावी और जवाबदेह होती है संसद की हो विधानसभा की हो उसमें जो चर्चा होती है वह दल से ऊपर उठकर चर्चा होती है इससे संसदीय समितियों को और प्रभावी बनाया जाए उनके कार्यक्रम को में और दक्षता लाई जाए और उसके लिए जो जो संसदीय समितियों के अंदर बदलाव लाने हैं ताकि संसदीय समितियों जिन विषयों पर मुद्दों पर नीतियों पर बजट पर कई विषयों पर संसदीय समितियों में चर्चा होती है इससे कार्यपालिका पर भी नियंत्रण और पारदर्शिता आती है और सरकार को भी अपनी नीतियां बनाने में संसदीय समितियों के सुझाव बहुत महत्वपूर्ण होते हैं इसी के साथ संसदीय समितियों में जो विषय आते हैं चर्चा आते हैं उससे बेहतर कानून बनाने का रास्ता भी साफ होता है ताकि भविष्य में जहां आवश्यकता है कानून बनाया जाए में जो संसदीय समिति की रिपोर्ट है वह बहुत प्रभावी तरीके से शासन में पारदर्शिता और जवाबदारी लाने में होगी